يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أسلفت علمت نفس ما أحضرت. میرے محترم دینی بھائیو، قرآن کریم کی تیسویں پارے کی یہ تیسری سورت چوتھی سورت ہے، سورت تکویر جس کو اذا الشمس کورت کہتے ہیں. یہ ساتھ میں دونوں سورتیں ہیں، اذا الشمس کورت اور اذا السماء انفطرت. ان دونوں سورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے منظر کو بیان کیا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے کہ جو قیامت کے منظر کو معلوم کرنا چاہتے ہیں ان سے کہو کہ اذا الشمس کورت اور اذا السماء انفطرت یہ دو صورتیں پڑھ لیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے قد شیبتنی ہود، کہ مجھے بڑھا کر دیا. ایک مرتبہ صحابہ نے دیکھا کہ اللہ کے رسول کی داڑھی میں ایک دو بال سفید ہو گئے، تو پوچھا یا رسول اللہ آپ کے بال سفید ہو گئے، تو حضور نے فرمایا قد شیبتنی ہود، مجھے بوڑھا بنا دیا سورہ ہود نے. اس کے علاوہ اللہ کے رسول نے پانچ صورتوں کا اور نام لیا، اس میں اذا الشمس کورت کا بھی نام لیا کہ ان صورتوں نے مجھے بوڑھا بنا دیا، کیونکہ ان صورتوں میں اللہ نے قیامت کے منظر کو اس انداز سے بیان کیا ہے کہ انسان کو اگر وہ صحیح معنوں میں سمجھ میں آ جائے تو وہ کبھی اپنے رب کی اور اپنے پروردگار کی نافرمانی نہیں کرے گا. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں، دیکھیے پہلے صورت کا ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں اذا الشمس کورت، جب آفتاب بے نور ہو جائے گا، یہ اتنا بڑا آفتاب جو پوری دنیا کو روشن کرتا ہے، اچانک اس پر ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ خود بے نور ہو جائے گا. چنانچہ ایک لمبی روایت میں اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کہ لوگ دین کے وقت اپنے اپنے بازاروں میں ہوں گے اور اچانک دیکھیں گے کہ یہ آفتاب بے نور ہو گئے، آفتاب کی روشنی چلی گئی. یعنی صبح سویرے بازاروں میں لوگ گھوم رہے ہیں اور اچانک اس کی روشنی چلی جائے، اچانک اندھیرا چھا جائے، تو انسان کو کتنی گھبراہٹ سوار ہو جاتی. اسی کو فرمایا کہ جب آفتاب بے نور ہو جائے گا، وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، اور جب ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گر پڑیں گے، اور آگے فرمائے وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، یہ اتنے بڑے بڑے پہاڑ جو تمہیں نظر آتے ہیں یہ بالکل روئی کی طرح چلا دیے جائیں گے، اور آگے فرمائے وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور جب 10 مہینے کی گابن اونٹنیاں کھلی پھرے گی. اس کا کیا مطلب؟ عرب کے نزدیک اونٹ ایک بہت قیمتی چیز سمجھا جاتا، بہت ہی قیمتی چیز. یعنی آج کے زمانے سے اگر کمپیئر کریں تو مہنگی سے مہنگی گاڑیاں دنیا میں اگر ہوتی ہے تو اس سے عرب لوگ اپنے اونٹ کو کمپیئر کرتے تھے. اور اگر اونٹ میں بھی مادہ ہو اور وہ اونٹنی اگر پریگنیٹ ہو، اور خاص طور پر 10 مہینے کا حمل اس اونٹنی کے پیٹ میں ہو، تو اس کا اتنا خیال رکھا جاتا تھا کہ لوگ جیسے ایک معصوم بچے کا خیال رکھتے. عرب لوگ اونٹنی اور وہ بھی 10 مہینوں کی گابن اگر اونٹنی ہو تو اس کو وہ اتنا خیال رکھتے تھے کہ 24 گھنٹہ گھر کا ایک نہ ایک سدسیہ ان کے پاس موجود ہوتا تھا، کبھی اس کو اکیلا نہیں چھوڑتے تھے. اللہ فرماتے قیامت کا منظر اتنا خطرناک ہوگا کہ یہ 10 ماہ کی گابن اونٹنیاں بھی کھلی پھرے گی، کوئی ان کا خیال رکھنے والا نہیں. یہ سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، کیونکہ قرآن جب اتر رہا تھا
तो वहां के लोगों को समझाने के लिए यही एग्जांपल सबसे बड़ा था, तो अल्लाह ने उटनी की मिसाल देकर उनको समझाया। वइदल इशार उत्तिलत, और जब 10 माह की गापन उटनियां छुटी फिरेगी। वइदल वुहूश हुशरत, वहशी जानवर चीता वाघ ये सब आमतौर पर जंगलों के अंदर रहते हैं, इंसानों के पास नहीं आते, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वो दीन ऐसा घबराहट का आलम होगा कि तमाम कोई देखेगा ही नहीं कि हम कहाँ पर है। वहशी जानवर इंसानों के साथ मिल के खड़े होंगे, यहाँ के जानवरों के साथ मिल के खड़े होंगे। चुनांचे इस कुरान की तफसीर में हजरत मौलाना तकी उस्मानी ने एक जगह पर लिखा है कि एक ज़माने में हिंदुस्तान में बाढ़ आई, बहुत ज़बरदस्त रेल आई, बाढ़ आई पानी की, गंगा और जमुना के अंदर इतनी ज़बरदस्त बाढ़ आई, तो लोगों ने देखा कि पानी के अंदर एक छप्पर तैर के जा रहा है, एक छपरा जो होता है छोटा सा छपरा, वो छप्पर तैर के जा रहा है, उस छप्पर के ऊपर घर के लोग भी सवार हैं, उस छप्पर के ऊपर सांप और बिच्छू भी सवार, लेकिन कोई किसी को काट नहीं रहा है, हर एक को नफसा नफसी का आलम है, हर एक को अपनी जान बचाने की पड़ी हुई है। ये तो दुनिया की एक हल्की सी बारिश का आलम था, तो फिर कयामत के मंजर का क्या आलम होगा। उसी को समझाने के लिए अल्लाह ने फरमाया वइदल वुहूश हुशरत, और जब तमाम वहशी जानवर जमा कर दिए जाएंगे। वइदल बिहार सुज्जिरत, ये इतने बड़े बड़े समंदर, पूरी दुनिया में 3 हिस्से में पानी है मेरे भाई, कितने बड़े बड़े समंदर है दुनिया के अंदर। अल्लाह फरमाते ये बड़े के बड़े समंदर को झोंक दिया जाएगा, यानी अल्लाह इन तमाम समंदर के पानी को झाग बना देंगे, फिर उसमें आग पैदा कर देंगे, यानी दुनिया में जितना पानी है वो पूरा का पूरा पानी आग की शक्ल इख्तियार कर जाएगा और वो पूरा जहन्नम में चला जाएगा, पूरा का पूरा जहन्नम में, यानी अभी दुनिया में जितना पानी है वो पूरा आग बन के अल्लाह उसको जहन्नम में डाल देंगे। उसी को अल्लाह ने फरमाया वहीदल बिहार सुज्जिरत। तो ये 6 चीज़ें जो आपके सामने बयान की, सूरज बेनूर हो जाएगा, सितारे टूट जाएंगे, पहाड़ चला दिए जाएंगे, गाबन उठनियाँ खुली फिरेगी, वहशी जानवर जमा कर दिए जाएंगे और समंदर पूरे के पूरे आग बना दिए जाएंगे, ये तमाम सूर जब पहला सूर फूका जाएगा उस वक्त का ये आलम होगा। फिर उसके बाद जब दुनिया तबाह और बर्बाद हो गई, अल्लाह को दोबारा हिसाब और किताब शुरू करना है, तो उस वक्त जब दूसरी मर्तबा सूर फूका जाएगा तो उसके बाद का मंजर क्या होगा, उसी को अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर बयान करते हैं। वइदन नुफूस ज़ुव्विजत, और तमाम नुफूस को जोड़े की शक्ल में जमा किया जाएगा, तमाम नुफूस चाहे उसमें मुसलमान हो, गैर मुस्लिम हो, मर्द हो, औरतें हो, तमाम को अल्लाह फरमाते महशर के मैदान में जमा किया जाएगा, क्योंकि अब हिसाब किताब शुरू करना है, हर एक के उनके करतूतों का हिसाब लेना है, इतनी बारीक बारीक हिसाब का ख्याल किया जाएगा कि वइदल मौऊदत सुइलत बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, यानी कि पहले ज़माने में जैसे बच्चियों को जिंदा दरघोर कर देते थे अरब में, अगर किसी के घर में बेटी पैदा होती थी तो वो लोग उसको ज़मीन में दफना देते थे, कुछ तो इस वजह से कि बड़ी बच्ची बड़ी हो जाएगी, फिर उनको शादी ब्याह करना, उनका खर्चा हम कैसे बर्दाश्त करेंगे, इसलिए जिंदा दरघोर कर देते थे। कुछ लोग बेटी का बाप कहलाना गवारा नहीं करते थे अपने आप को, इसलिए जिंदा दरघोर कर देते थे। तो बाद लोग कहते कि ये तो हमारी औलाद है, हमने चाहे मार डाला उसको, कुछ भी कर दिया, हमको कौन पूछने वाला है। अल्लाह फरमाते कयामत के दिन उस छोटे से मासूम से बच्चे को वइदल मौऊदत सुइलत, उससे पूछा जाएगा बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, के बच्चे तेरा कौन सा गुनाह था कि जिसकी वजह से तुझे मार दिया गया। छोटे बच्चे से पूछा जाएगा बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, ये बताने के लिए ताकि लोगों के सामने घर वालों का जुर्म खुलकर सामने आ जाए कि इन्होंने एक जमाने में अपने ही बच्चे को जमीन में डाल दिया था। तो अल्लाह फरमाते हैं बिअय्यि ज़म्बिन क़ुतिलत, इतने छोटे छोटे हिसाब का ख्याल किया जाएगा। वइज़ सुहुफ़ नुशिरत, तमाम आमाल नामे खोल दिए जाएंगे। वइज़ समा उकुशितत, या आसमान के ऊपर, या आसमान जो आपको नजर आता है उसको इस तरीके से खोला जाएगा जैसे कि चमड़ी उतारी जाती, आसमान की चमड़ी उतारी जाएगी। वइज़ अल जहीम सुहीरत, और जहन्नम को और ज्यादा दहकाया जाएगा, और ज्यादा गर्म किया जाएगा। इससे बड़ी बात क्या होगी मेरे भाइयों, को पूरी दुनिया के समंदर के पानी को अल्लाह आग बनाकर जहन्नम में डाल देंगे।
वैसे जहन्नम में आग की कोई कमी नहीं है, फिर भी दुनिया के पानी को आग बनाकर जहन्नम में डालेंगे तो और ज्यादा तेज हो जाएगी। उसी को अल्लाह फरमाते वईदल जहीम सुईरत, और जहन्नम को और भड़काया जाएगा। वईदल जन्नत उज़लिफत, हाँ जन्नत नेक लोगों के लिए करीब कर दी जाए। कहते हैं कि जन्नत जो है अल्लाह ने बहुत ऊपर सातवें आसमान पर बना कर रखी, और जहन्नम अल्लाह तबारक व तआला ने सातवीं जमीन के अंदर बना कर रखी। तो जन्नत को और बंदों से करीब कर दिया जाएगा ताकि नेक बंदे जन्नत में तो बाद में जाएंगे लेकिन जन्नत के मजे पहले से ही लेना शुरू कर देंगे। इसलिए अल्लाह जन्नत को उनसे करीब कर देगा। वईदल जन्नत उज़लिफत अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर एक नफ्स अपने करतूत को जान लेगा कि मैंने क्या किया। दुनिया में तो चाहे लोगों के सामने अच्छा बनता हो लेकिन पीछे क्या करता है वो तो अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो अल्लाह फरमाते उस दिन किसी की कोई चालाकी नहीं चलेगी। अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर इंसान हर नफ्स अपने किए हुए अमाल को जान लेगा। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया फला उक्सिमु बिल खुन्नसिल जवारिल मुन्नस, मैं कसम खाता हूँ उन सितारों की जो पीछे हटते हैं, और कसम खाता हूँ उन सितारों की जो अपनी राह पर चलते हैं। यानी यहाँ पर पांच सितारों का तस्किरा है, जोहला जोहरा अतारीद मुश्तरीद, ये सैयारे हैं। जैसे कि दुनिया के ये सैयारे होते हैं, दुनिया ने जो सैयारे बनाकर आसमानों के अंदर छोड़े हैं जो हमारे टेलीफोन वगैरह को कनेक्टिंग वगैरह करते हैं, इसी तरीके से अल्लाह के बनाए हुए भी सैयारे हैं, सात सैयारे हैं वो। उसमें सबसे बड़ा सूरज है, सबसे बड़ा सूरज सैयारा है, उसके अलावा छह सैयारे और हैं जिनका नाम है जोहल मुश्तरी जोहरा अतारीद, ये वगैरह अल्लाह के बनाए हुए सैयारे हैं। तो ये अपनी चाल कब चलते हैं, जब पश्चिम से पूरब की तरफ जाते हैं तो ये अपनी चाल चलते हैं, और कभी कभी यही सितारे अल्लाह से घबरा कर अपनी चाल को बदल देते हैं और पूरब से पश्चिम को आना शुरू हो जाते हैं। तो अल्लाह फरमाते मैं वो सितारे जो अपनी चालें बदलते हैं मैं उनकी कसम खाता हूँ और तुम्हें कहता हूँ वह सुबह इज़ा तनफ्फस, सुबह की कसम जब ये खुल जाएगी। अब हम आपको बताते इन्नहु लक़ौल रसूलिन करीम, ये कयामत का मंजर बयान किया, सितारों की कसमें खाई, और उसके बाद फिर अल्लाह ने अपनी बात बयान की। कौन सी? अपने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, और आपके ऊपर उतारे हुए कुरान के बारे में, और कुरान को लेकर आने वाले जिब्राइल फरिश्ते के बारे में। तीनों की अजमत को अल्लाह ने यहाँ पर बयान किया। इन्नहु लक़ौल रसूलिन करीम, ये कुरान जो मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास पहुंचा है, ये लेकर आने वाला जो फरिश्ता है वो कोई छोटा मोटा फरिश्ता नहीं, और उसकी बात कोई छोटी मोटी नहीं है। ज़ी क़ुव्वतिन 'इंदा ज़िल 'अर्शि मकीन, अल्लाह के पास उस फरिश्ते का मकाम है, आसमानों पे इस फरिश्ते की चलती है। अल्लाह कोई भी हुक्म उस फरिश्ते को पहले सुनाते हैं, फिर वो फरिश्ता जो उन फरिश्तों को बताते हैं जो अल्लाह के अर्श को पकड़े हुए हैं, फिर वो फरिश्ते सातवें आसमान के फरिश्ते को बताते हैं, फिर सातवें आसमान वाले छठे आसमान को हलुम जर्रा, तो इसी तरीके से छठा पांचवा चौथा तीसरा, और बाद में वो हुक्म दुनिया के अंदर उतरता है। तो ये फरिश्ता कोई छोटा मोटा नहीं है, उसकी बात आसमानों के अंदर चलती है, अल्लाह के पास उसका मकाम है। मुतअइन सुम अमीन, सबका माना हुआ है, सब उसको पसंद करते हैं। फिर ये कि अल्लाह के नज़दीक मोतबर भी है, ये फरिश्ता अल्लाह का कुरान लेकर आया। ये बातें इसलिए कही जा रही है कि मुशरिकीन मक्का बहाना बनाते थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह को तो नऊज़ु बिल्लाह कहते थे कि आप तो मजनून हैं, आप तो साहिर हैं, जादूगर हैं। फिर ये कि आपके ऊपर कुरान लेकर जो फरिश्ता आया है, क्या पता उसने सही सही कुरान अल्लाह का आपको पहुँचाया है कि नहीं पहुँचाया, गड़बड़ तो नहीं की है बीच में। इस तरह की बातें मुशरिकीन मक्का बहकी बहकी बातें करते थे। तो अल्लाह ने फरमाया ये मोतबर है अल्लाह के नज़दीक। फिर वमा साहिबुकुम बिमजनून, तुम्हारा साथी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मजनून नहीं है, ये मजनून नहीं है, तुम उसको मजनून समझते हो। और ये मजनून वाली बात अब क्यों आ गई? 40 साल से मोहम्मद रसूलुल्लाह तुम्हारे बीच में, अरे तुमने बचपन से उनको देखा है, कभी उनकी किसी एक्टिविटी तुमने ऐसी नहीं देखी कि जिसके ऊपर उंगली रखी जा सके, कभी तुमने उनको झूठ बोलते नहीं देखा, कभी तुमने उनको अमानत में खयानत करते नहीं देखा, कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह को किसी की बदतमीजी करते हुए नहीं देखा। अरे 40 साल से तुम्हारे बीच में है, तुम्हारे बीच में बड़े हुए हैं, तुम्हारे कारोबार को संभाला है, नबूवत तो 40 साल के बाद मिली, अचानक कैसे मजनून हो गए, कैसे तुमने कहना शुरू कर दिया कि ये मजनून है?
अल्लाह ने साफ अपने नबी के बारे में फरमाया, वमा साहिबकुम बिमजनून, तुम्हारा ये साथी मजनून नहीं है। वलकद रआहु बिल उफुकिल मुबीन, इस मोहम्मद ने जिब्राइल को ओरिजिनल हालत में देखा भी है। हाँ, ये भी नहीं कि भाई चलो फरिश्ते को देखा ना हो, फरिश्ता आके वही दे के चला जाता हो, ऐसा भी नहीं है। आमतौर पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल के पास जो आते थे, आमतौर पर तो इंसान की शक्ल में आते थे। एक सहाबी थे जिनका नाम था हजरत दिहिया कल्बी रज़ी अल्लाह तआला, तो हजरत दिहिया कल्बी की शक्ल में जिब्राइल आते थे। सहाबा तो यूँ समझते थे कि दिहिया कल्बी बैठे हुए हैं, हालांकि वो जिब्राइल होते थे। ओरिजिनल शक्ल में अल्लाह के रसूल ने हजरत जिब्राइल को दो मरतबा देखा। जब पहली मरतबा वही आई थी, पहली मरतबा जब वही लेकर गारे हीरा में इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक वाली जो वही आई थी, उस वक्त ओरिजिनल हालत में देखा था, तो अल्लाह के रसूल घबरा गए थे। फिर उसके बाद अल्लाह ने वही को बंद कर दिया, कई दिनों तक वही बंद रही, तो अल्लाह के रसूल और घबरा गए कि क्या हुआ, मेरा अल्लाह कहीं मुझसे नाराज तो नहीं हो गया, वही का सिलसिला ही बंद हो गया। चुनांचे एक दिन चादर ओढ़ के जा रहे हैं, और अचानक देखा बिल उफुक आला, आसमान के ऊपर देखा कि एक अजीम फरिश्ता जिसके दो पर फैले हुए हैं, और पूरे दो पर के अंदर उसने पूरे पूरब और पश्चिम को घेर दिया, मशरिक और मगरिब को घेर दिया, और आसमान में लटका हुआ इतना बड़ा फरिश्ता, और वो अल्लाह की वही भेजा, या अय्युहल मुज़म्मिल قم الليل الا قليلا نصفه من قسم منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا। اے چادر اوڑھنے والے کہاں جا رہے ہو, اللہ نے آپ کو یہ وحی اتاری, تو اس وقت اوریجنل شکل میں دیکھا تھا فرشتے کو۔ تو کہنے کا مطلب محمد الرسول اللہ حضرت جبرائیل کو پرسنلی بھی جانتے تھے, ओरिजिनल हालत में भी देखा है। अल्लाह फरमाते वला कद रआहु बिल उफुकिल मुबीन, आसमान के ऊपर वाले हिस्से में ओरिजिनल हालत में भी देखा है। वमा हुआ अलल गैब बिज़नीन, मोहम्मद अपनी वही आप तक पहुंचाने में कंजूसी नहीं करते। अल्लाह जो बात भी मोहम्मद रसूलल्लाह को बताते, मोहम्मद रसूलल्लाह आपको बता देते, कोई बात पहुँचाने के अंदर कंजूसी नहीं करते। छोटी छोटी बातें जो आपकी पर्सनल लाइफ से ताल्लुक रखती हैं, मोहम्मद रसूलल्लाह भी आपको बता देते। चुनांचे जब यह आयत नाजिल हुई बिअय्यिज़म्बिन कुतिलत, कि कल क़यामत के दिन पूछा जाएगा छोटे बच्चे को तुमने क्यों दफन कर दिया था, तो सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह ये हुक्म कहाँ कहाँ पर लागू पड़ता है, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया माँ के पेट में जब बच्चा 4 महीना हो जावे, औरत के हमल के जब 4 महीने हो जाए तो बच्चा बन के तैयार हो जाता है, उसके बाद हमल गिराने की इजाज़त नहीं। 4 महीना औरत प्रेग्नेंट हो जावे, उसके बाद अगर कोई हमल गिराता है तो उसको यही अजाब होगा कल कयामत के दिन, इतना बड़ा गुनाह उसको लागू पड़ेगा, उसके ऊपर मर्डर का केस लगेगा। अगर 4 महीना गुजर, क्योंकि 4 महीना हो गया तो बच्चा मुकम्मल हो गया, और अगर उसको पेट में ही मार दिया इंजेक्शन देकर, अल्लाह हिफाजत फरमाए मेरे भाइयों, 4 महीने के बाद जब बच्चा बन जाता है और उसके बाद जो लोग हमल को गिराते हैं, ज़रा एक मरतबा यूट्यूब के ऊपर जाकर उसकी पूरे वीडियो को आप देख लीजिए, वो डॉक्टरी का वो वीडियो, बच्चे के बदन के आज़ा को कटर से काटा जाता है, बच्चे को मरा हुए बच्चे को ऐसे के ऐसे बाहर नहीं निकाला जाता, ऑपरेशन हो तो बात अलग है। 4 महीने का जो हमल गिराते हैं जिसमें बच्चा बन के तैयार हो गया, और उस हमल को जो गिराते हैं तो वो कैसे गिराते हैं, अरे मशीनरिया के जरिए दूरबीन कटर, ऐसे दूरबीन कटर आते हैं ऐसे, तो उन कटरों के जरिए बच्चों के हाथ को काटा जाता है, पैर को काटा जाता है, धड़ को काटा जाता है, सर को काटा जाता है, और 5 छोटे छोटे हिस्से बनाकर फिर उसको वैक्यूम के जरिए बाहर निकाला जाता है। अब देखिए इतने बड़ा बुरा काम अगर हम करवाएंगे तो अल्लाह कहाँ से हमारी मगफिरत करेंगे। इसी तरीके से बगैर ज़रूरत के हमल गिराना भी गुनाह है, बगैर कोई ज़रूरत नहीं, औरत हेल्थी है, बच्चे की परवरिश कर सकती है, उसके बावजूद तुम बस कि हम दो हमारे दो, ये दुनिया का बनाया हुआ निज़ाम के हमें बेन हमारा दे, ये जो बनाया हुआ निज़ाम है अगर इस पर अमल करने के लिए तुम हमल गिराते हो तो अल्लाह के नज़दीक इतने बड़े गुनहगार होंगे। अल्लाह तबारक व तआला इबादत फरमाए, तो अल्लाह फरमाते हैं कि मोहम्मद बात बताने में बुख़ल नहीं करते, वो तो छोटी छोटी बातें भी आपको बताते हैं। फिर ये कि ये कुरान है, वमा हुवा बिक़ौल शैतान रजीम, शैतान मर्दूद की बातें नहीं है, ये तो अल्लाह की बातें हैं। फ़ऐन तज़हबून,
जब ये कुरान तुम्हारे सामने है तो कहां जा रहे हो मेरे बंदो, ये कुरान को छोड़ के तुम कहां जा रहे हो। इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन, ये कुरान तो दुनिया वालों के लिए नसीहत की चीज है। लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम, जो भी चाहे इस कुरान के ऊपर अमल करके सीधे रास्ते पर आ सकता है। वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुल आलमीन, तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होगा, वही होगा जो रब्बुल आलमीन चाहेगा, उसको अल्लाह ने बयान किया। इसके बाद वाली जो सूरत है उसमें भी उसी कयामत के मंजर को अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है। सूरह इंफितार, इज़ा समा उन्फतरत, याद करो उस दिन को जब यह आसमान फट जाएगा या आसमान चीर दिया जाएगा। वइज़ल कवाकिब इंतसरत, और ये सितारे टूट टूट कर गिरेंगे। अल्लाह के रसूल ने पूरी हदीस बयान की कि कयामत कैसे आएगी, स्टेप बाई स्टेप बताया। तो कि सबसे पहला काम यह होगा कि यह आफ्ताब बेनूर हो जाएगा, फिर उसके बाद जितने सितारे हैं उनको अल्लाह आसमानों से घिराकर समुंदर के अंदर डाल देंगे। फिर उसके बाद आसमान को भी तोड़ दिया जाएगा, जमीन को भी फाड़ दिया जाएगा, और ये सितारे या आफ्ताब ये तमाम जो समुंदर में डाला है अल्लाह उसको पूरा का पूरा आग बना देंगे, और पूरी आग फिर जहन्नम में डाल देंगे। इस तरीके से कयामत वाकई होगी। वैदल बिहार फुज्जिरत, और ये समुंदर उबल पड़ेंगे। वैदल कुबूर बुअसिरत, और तुम्हारी कब्रों को फाड़ दिया जाएगा जिनमें से तुम बाहर निकलोगे। अनिमत नफ्सुम्मा कद्दमत वअखरत, जब कब्रों को फाड़ फाड़ के लोग निकलेंगे और महशर के मैदान में जाएंगे तब उनको पता चलेगा कि हमने कितना अच्छे अमाल करके आगे भेजे हैं और कितने अच्छे अमाल या बुरे अमाल पीछे छोड़ के आए। जो भी करके भेजा है या जो पीछे छोड़ा है सब वहां सामने आ जाएगा। अल्लाह के फरमाते हैं, या अय्युहल इंसान, ए इंसान, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, एक तरफ तेरा इतना करीम रब है, प्यार करने वाला रब है तेरे पास, फिर किस चीज ने तुझे धोखे में डाल रखा है। मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, अपने रब की तरफ से तुझे किस चीज ने धोखे में डाल रखा है। वो अल्लाह अल्लज़ी खलक़क, वो अल्लाह के जिसने तुझे पैदा किया। फसवाक, बराबर बनाया, तेरे हाथ पैर तेरा सर मुंह तमाम चीजें बराबर बनाया। फादलक, फिर तेरे साथ इंसाफ किया। फी अय्यि सूरतिम माशा रक्कबक, फिर अल्लाह ने तेरी शक्ल सूरत इतनी प्यारी बनाई कि लोग तब तुझे तू पैदा हुआ हाथ में उठा के कहते थे माशाल्लाह। अल्लाह ने तेरी सूरत बनाई, अल्लाह के हाथ में है सब कुछ। अल्लाह चाहते तो तुझे जानवरों में पैदा करते थे, जानवरों जैसी शक्ल बना देते, लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं किया। तू एक इंसान के पेट से पैदा हुआ तो अल्लाह ने तुझे मुअज्जज और एहतराम वाला बनाकर पैदा किया। फी अय्यि सूरतिम माशा रक्कबक, कल्ला बल तुकज्जिबून बिद्दीन, इसके बावजूद तुम कयामत को झुठलाते हो। वा इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन, तुम्हें पता भी है तुम्हारे दोनों कंधों के ऊपर दो निगरान फरिश्ते हैं, कौन, किरामन कातिबीन। अल्लाह ने बयान कर दिया, वा इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन, ये दो फरिश्ते तुम्हारे ऊपर हैं, कहाँ जाओगे, चाहे छुप कर भी गुनाह करोगे वो तो लिख देंगे, वो तो हर वक्त तुम्हारे साथ में रहते, हर वक्त तुम्हारे साथ में रहते हैं। यालमून मा तफालून, जो तुम करते हो वो जानते हैं। फिर फरमाया नेक लोगों का, इन्नल अबरार लफी नईम, नेक लोग तो नियामतों में होंगे, जिन्होंने हमारे कहे के मुताबिक जिंदगी गुजारी होगी वो तो नियामतों में होंगे। व इन्नल फुज्जार लफी जहीम, अलबत्ता जहन्नमी, जहन्नमी वो लोग होंगे जो फासिक हैं, फाजिर हैं, जिन्होंने हमारी नाफरमानी की है और उसके मुताबिक जिंदगी गुजारी है, वो जहन्नम में होंगे। यस्लौनहा यौमद्दीन, कयामत के दिन इनको लाया नहीं जाएगा, बल्कि जो अरबी का सेंटेंस है यस्लौनहा मतलब घसीटा जाए, इंतहाई बेइज्जत और जलील करके जहन्नम की तरफ इनको घसीटा जाएगा। वमा हुम अन्हा बिगाइबीन, और घसीट कर जब डाल दिया जाएगा फिर तुम में ताकत नहीं है कि उस जहन्नम से बाहर निकल सको, वहां से गायब होने की ताकत तुम में नहीं है। फिर आगे अल्लाह फरमाते हैं, वमा अदराका मा यौमिद्दीन, तुझे पता भी है कि कयामत का दिन क्या है। इसी बात को अल्लाह दोबारा बयान करते हैं, सुम्मा अदरा कमा यौमुद्दीन, अरे फिर तुझे पूछते हैं, तुझे पता भी है कि कयामत का दिन क्या है, क्या है। अल्लाह आगे अल्लाह ने जवाब दे दिया, यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैया, जिस दिन कोई नफ्स अपनी नफ्स का मालिक नहीं होगा फिर वो आपको सपोर्ट कहां से करे। कोई नफ्स जो अपने आप का मालिक नहीं होगा उसके अपने हाथ पैर उसके खिलाफ गवाही दे देंगे, जब कोई नफ्स अपने आप का मालिक नहीं होगा तो फिर किसी और का
वो सपोर्ट कैसे करेंगे? वल्तमरु यौमइज़िन लिल्लाह, हुकूमत उस दिन सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही की चलेगी, उसके अलावा किसी और की नहीं चलेगी। इंसान चाहे कितने बहाने बना ले, अल्लाह उसके मुंह पर टैप मार देंगे, उसका हाथ उसके खिलाफ गवाही देगा, पैर उसके खिलाफ गवाही देंगे, बेटे बीवी बच्चे बाप माँ हर एक इंसान को अपनी पड़ी होगी, कोई किसी का पुरसान हाल नहीं होगा। ये कयामत के मंजर को बयान किया मेरे भाइयों। अल्लाह इस तरह के मंजरों को बयान करना इसीलिए चाहते हैं ताकि मेरे बंदे दुनिया की नयाशियों में रहकर राह रास्ते से भटक न जाएं, सिरात मुस्तकीम को छोड़ न दें, बल्कि सीधे रास्ते के ऊपर आ जाएं और मौका ब मौका अपने परवरदिगार को याद करें कि इतना अजीम और करीम रब है, अगर चाहे तो वो अभी भी कयामत को उतार सकता है। हम चल रहे हों अचानक हमारी सांस को अगर खींच ले तो चलते हुए आदमी को मौत आ जाए। अल्लाह फरमाते हैं वो सब कुछ कर सकता है लेकिन ऐसा करता नहीं, वो बंदों से प्यार करता है, वो मौका देता है, कितना ही गुनहगार हो जाए फिर भी तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला है, इस्तिग़फ़ार का दरवाज़ा हमेशा खुला है कि बंदा क़यामत की सुबह तक भी अगर तू तौबा और इस्तिग़फ़ार करेगा मेरे दरवाजे तेरे लिए खुले। अल्लाह तबारक व तआला हमें रब की कायनात को समझने की, रब की किबरियाई को समझने की, रब की आज़मत को समझने की, रब के उलूहियत को समझने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए, फरमा बरदारी और उसकी रजा वाले काम करने की तौफीक अता फरमाए, और नाफरमानी वाले कामों से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, मौत से पहले मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु अन्ना सय्यदिना मुहम्मदन बिमा हुवा अहलु व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल करीम व अला आलिही व असहाबी अजमईन बिरहमतिक या रहमान।